क्या आपने कभी सोचा है कि एक कोई सा ऐसा जानवर होगा जिसके 32 दिमाग होंगे, 32 ब्रेन होंगे? कभी नहीं सोचा होगा ना, लेकिन बट ये बात सच है। एक ऐसा जानवर है जिसके 32 यानी 32 दिमाग होते हैं, वो है लीच। कुछ भी ऐसा जानवर है जिसके 32 दिमाग, सोचिए, ओ माय गॉड। लेकिन फिर भी क्या है, अजीब सी बात है, फिर भी इतना दिमाग है इसके पास, लेकिन फिर भी ये खून खून पीता है लोगों का, ये खून पीता है फिर भी। देखिए अब बात ये, और ये फैक्ट कैसे सुनकर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में मत भूलिएगा, और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।